एक गली में स्मार्टू नाम की बिल्ली रहती थी। बाकी बिल्लियाँ बिना सोचे समझे खाना ढूंढती, लेकिन स्मार्टू ने एक अनोखा तरीका अपनाया। वह हर सुबह एक बेकरी के बाहर जाकर मासूमियत से बैठ जाती। जब कोई ग्राहक आता तो वह प्यार से उसकी टांगों से लिपटती और आंखों में मासूमियत भरकर उसे देखती। ग्राहक खुश होकर उसे ब्रेड या बिस्किट दे देते। धीरे धीरे बेकरी मालिक को समझ आया कि स्मार्टू उसकी दुकान के लिए लकी चार्म बन गई है। जहाँ स्मार्टू बैठती वहाँ ग्राहक ज़्यादा आते। मालिक ने उसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बना लिया। अब स्मार्टू के लिए हर दिन स्पेशल दूध और ब्रेड रखा जाता है। सीख, सिर्फ मेहनत नहीं, स्मार्टनेस भी जरूरी है। सही जगह सही तरीका अपनाओ, सफलता तुम्हारे पास खुद चलकर आएगी। तो कैसी लगी स्टोरी अच्छी लगी हो तो मेरी चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें।